देखो तो ये टाइप रो बैटरी कनेक्टर रिप्लेसमेंट किपरि हो ये पूरा पोड़े ही बाहर एमती सहजरे बाहर बहुत पतला थाए आपको तलपट हिट देकी रिफ्रेश करके ही बसेबे ये रिफ्रेश रो देखे ना रिफ्रेश करके ही बसे से असुविधा होची रिफ्रेश करथिले किछि करवा आवश्यक पड़ना था ब्लो रे ही बस जाए।